दूर भाग। हाँ। नहीं नहीं टीम अप। we had planned this. Hello everyone, welcome back to my channel. I hope you are doing fine. Well, this is probably the most impromptu vlog that I'm ever going to make. मेरा बिल्कुल भी कोई भी आइडिया नहीं था ये व्लॉग बनाने का, बट देन बात ही कुछ ऐसी हुई है। वैसे जब भी आप न्यूयॉर्क वगैरह के स्टोरीज देखते हो मूवीज़ में, या फिर आप कोई भी अलग व्लॉग में देखते हो, अगर आप केसी नाइस्टेड के कुछ व्लॉग्स में देखते हो, तो फिर आपको न्यूयॉर्क में एक चीज़ ज़रूर दिखेगी हर साल, या फिर एक चीज़ ऐसी है जो आपको डेफिनेटली देखने मिलेगी, एंड दैट इज़ स्नो। बट लास्ट ईयर से जब से हम लोग आए, तो उससे न्यूयॉर्क में इतनी ज़्यादा स्नो गिरी नहीं है। बट टुडे बिकॉज ऑफ द नॉर्थ ईस्टर, जो कि एक स्नो स्टॉर्म है, देयर इज़ अ लॉट ऑफ स्नो इन न्यूयॉर्क। एंड मैं आपको अभी दिखाता हूँ प्रियंजना के रूम से कि एग्जैक्टली बाहर फिलहाल क्या हाल हो रहा है। एंड ऑनेस्टली इट इज़ एक्सट्रीमली ब्यूटीफुल। ऐसा लग रहा है पूरी ऐसी वाइट चादर फैला दी गई है। सो इट्स लुकिंग समथिंग लाइक दिस आउटसाइड आवर हाउस राइट नाउ। एंड कैमरा में दिख नहीं रहा है, बट देन इट्स एक्चुअली स्नोइंग वेरी हैवीली। अगर मैं यहाँ पे थोड़ा जूम इन करूँ तो आपको शायद दिखेगा कि ये जो है बहुत ज़्यादा स्नो गिर रहा है फिलहाल। एंड ये पिछले आई थिंक 2 या 3 घंटों से गिर रहा है, आई थिंक 4 घंटों से गिर रहा है। दैट इज़ द रीज़न वाई द स्नो इज़ ऑल्सो स्टिकिंग। सो ऑल ऑफ अस आर वेरी एक्साइटेड टू एक्चुअली गो डाउन एंड प्ले इन द स्नो। स्नोबॉल फाइट या स्नोमैन बनाएंगे? दोनों करेंगे। अच्छा। नहीं, एक्चुअली स्नोमैन बनाएंगे, बट बीच बीच में एक टारगेट ढूंढ लेते हैं। ओके, सो एनीवेज वी आर नाउ गोइंग टू गो डाउन एंड हैव सम फन इन द स्नो। वैसे मैंने एक अतरंगी चीज़ की थी इंस्टाग्राम पे, वो कहीं पर डाल दूंगा मैं डिस्क्रिप्शन में, या फिर शायद यहाँ पे भी डाल दूंगा, तो वो भी देख लेना कि मतलब अपन ने थोड़ा अतरंगी, थोड़ा फ़नी होना चाहिए लाइफ में। तो मैंने वैसा भी कुछ किया है। एंड प्लीज़ फॉरगिव मी इफ़ अगर नीचे जाके साउंड क्वालिटी थोड़ी इतनी अच्छी नहीं आती है, एंड दैट इज़ गोइंग टू बी बिकॉज मैं अपना ये कैनन वाला कैमरा नहीं लेके जाने वाला हूँ। बर्फ़ में मुझे रिस्क नहीं लेना है, बिकॉज टुमारो आई हैव अ वेरी बिग शूट कमिंग अप। तो फिर आई विल प्रॉब्ली जस्ट लॉग ऑन माई फोन वंस आई एम डाउन, बट देन प्रॉब्ली थोड़ा स्लो मोशन वगैरह के लिए आई विल डेफिनेटली try to do something so that you guys also have the fun and enjoy the snow with us. So yeah, let's go down guys. Are you ready? Yes, ready. तो तूने हाथ के लिए कुछ लिया है? वो उसी से तो बनाएंगे हम। अच्छा, तो ग्लव्स वगैरह कुछ नहीं? नहीं बनाएंगे, फटाफट बनाएंगे। और ऐसे तेरा क्या सीन है? क्या ये हाथ के लिए ग्लव्स? यार मेरे पास ना सारे वुलन वाले हैं, तो इससे तो नहीं हो भाई मेरे पास ही बोले ना, पर मैं शायद वही ले लूँगा। मेरे पास कम से कम 4 ग्लव्स थे, हर एक ग्लव खो गया, तो इस बार मेरे पास अभी स्नो ग्लव्स नहीं है। एनीवेज, सो लेट्स गो डाउन रियली क्विक। एंड प्रियंजन ऐसा इसलिए कह रही है बिकॉज यहाँ पे आज का जो फील्स लाइक टेम्परेचर है that is -11. And Are you guys prepared? And what is the actual temperature? एक्चुअल इज -3 वो पता है, वो -3, लगाते okay. बट वो विंड्स के लिए। एंड कल सुबह बाय द वे मैंने जस्ट नोटिस किया, कल सुबह 7 बजे तक 100% है। And this is how it is looking right now. Oh my god. मुझे बहुत मजा आ रहा है, मुझे अच्छा लग रहा है। चल वो कोने तो वापस चल आशीष। ये जीप देखे मैं केसी नाइस्टेड का वीडियो याद आया, स्नो बोर्डिंग इन एनवाईसी वाला। बट क्या हम लोग वॉक कर रहे हैं? चाबी कोई नहीं लाया। चाबी मैं लाया हूँ, टेंशन मत लो। दूर भाग। टीम अप। थिक स्नो जम गया, इतना बर्फ हुआ, ये दुर्बा के कैप पे भी जम गया है। दिस इज़ वेरी ब्यूटीफुल, मतलब एकदम अलग ही मज़ा आ रहा है। लास्ट ईयर इतना ज़्यादा नहीं था। आई डोंट नो मुझे मेरा आवाज़ कितना आ रहा है, बट तो अगर आपको दिख रहा है स्नो काफ़ी गिर भी रहा है एंड काफ़ी अच्छा भी लग रहा है। सो इट्स वेरी नाइस ओवरऑल। Come on in, come on up, come on over for the merriest time of year. Come on up, come on in, get together for a good time. Smile, my dear. Come on in, come on up, come on over. We'll be dancing round the tree. So let us have a swinging Christmas, just like 1, 2, 3. Short, we blink and then it's gone. So we better make the most.
मास्क लाने के लिए और मेरे लिए भी। तब तक मैं ज़रा सीढ़ियों से थोड़ी सी बर्फ़ हटा देता हूँ। वैसे आइडियली ये जो सॉल्ट रखा है ये आपको डालना होता है ताकि कोई स्लिप ना हो, और अगर आपके घर के सामने कोई और स्लिप होता है जस्ट बिकॉज कि आपने सॉल्ट नहीं डाला है, फिर आपने क्लियर अप नहीं किया, तो आपको बड़ा फाइन भी लग सकता है। नाउ वी आर नॉट श्योर कि हम लोग जो सेकंड फ्लोर पे रहते हैं तो फिर हमें करना है या फिर ग्राउंड फ्लोर पे रहने वालों को करना है, पर एटलीस्ट मैं सोचा कि भाई सीढ़ियाँ तो थोड़ी बहुत साफ़ हो ही सकती हैं, तो फिलहाल वो किया जा रहा है। स्नो स्टॉर्म में चलने के लिए उल्टे डायरेक्शन में तो सारा स्नो जो है वो बिल्कुल आँख में लग रहा है, और काफ़ी जम गया है, काफ़ी अच्छा खासा जमने लग गया है। न्यूयॉर्क के लिए बहुत ज़्यादा स्नो है। न्यू जर्सी वगैरह में हमेशा बहुत गिरता ही रहता है, तो न्यू जर्सी वालों के लिए मतलब ये स्नो थोड़ा ऐसा बच्चा जैसा है। फिर आप बाकी नॉर्दर्न स्टेट्स की बात करो तो ये ऐसा बच्चा स्नो है, बट आई थिंक न्यूयॉर्क के लिए दिस इज़ अ वेरी गुड स्टार्ट। अपस्टेट न्यूयॉर्क भी बहुत स्नो गिरता है, तो बस न्यूयॉर्क सिटी के लिए इट्स अ गुड स्टार्ट। ज़्यादा स्नो जम गया है, एंड ऑल्सो इफ़ यू कैन सी दैट रोड पूरा स्नो से भर गया एकदम। बहुत ही प्यारा, बहुत ही अच्छा लग रहा है। Before the clock strikes and it's all too late. अभी बिकॉज यहाँ पे ना वड़ा पाव मिलता है, ना चाय मिलती है, ना शाम को डोसा मिलता है, इसलिए हम लोग खाने आए हैं चिकन ओवर राइस एंड फलाफल ओवर राइस, क्योंकि यही है न्यूयॉर्क का वड़ा पाव, यही है न्यूयॉर्क का डोसा, और यही है सब कुछ। बस वो गर्मा गर्म चाय पीने वाली मज़ा नहीं है यहाँ पे। बट एनीवेज चिकन ओवर राइस और फलाफल ओवर राइस लेंगे और सीधा घर पे जाके आराम से एंजॉय करेंगे अपने हीटर वाले घर। And all three of us are back home safely and sound without falling down anywhere. ये थोड़ा सा बर्फ जरूर लेके आए हम अपने घर में, बट एंड विदाउट एनी सेंसेशंस इन द हैंड्स। हमें कोई सेंसेशन नम हो गया ना एकदम, हमारे साथ की नहीं। और जैकेट्स तो अलग ही लेवल पे भीग चुके हैं। बट इट वाज ऑल वर्थ इट। ये ऐसा करना चाहिए, थोड़ा थोड़ा एक्सपीरियंस करना चाहिए लाइफ में, नहीं तो फिर क्या है, मतलब बस बैठे रहो। और क्या। तो एनीवेज दैट्स इट फॉर टुडेज व्लॉग। छोटा सा बस आपको एक्सपीरियंस करना था स्नो कैसा होता है न्यूयॉर्क में, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो आज के व्लॉग के लिए बस इतना ही। मिलता है आपसे नेक्स्ट व्लॉग में। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर देना, और सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकन दबाना मत भूलना ताकि आपको मेरी सारी वीडियो से नोटिफिकेशन टाइम पे आती रहे। ऑल्सो डू फॉलो मी इंस्टाग्राम, देयर विल लिंक इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स बिलो। और ये मेरे टर्न होने लगी है बिकॉज ऑफ द ठंड, तो मैं थोड़ा भी आराम करता हूँ और आपसे मिलता हूँ जब भी। तब तक के लिए स्टे सेफ, हैव फन, पीस आउट। भाई कोई सेंसेशन नहीं है, मतलब मैं बोलने में थी मेरे हाथ में ना दर्द हो रहा है फिलहाल, कोई सेंसेशन नहीं है।